क्या आप भी बार बार खांसी, सीने में बलगम जमने और सांस लेने में मुश्किल का शिकार रहते हैं? तो इस वीडियो में हम बात करेंगे म्यूकोलेटर सैचेट के बारे में। एसिटिलसिस्टीन जो एक म्यूकोलिटिक दवा है, ये गाढ़े बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है और सांस लेना आसान बना देता है। इसका इस्तेमाल इन बीमारियों में होता है: ब्रोंकाइटिस, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, अनऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, एस्थमा, बैप्फेमनेदमा में बलगम साफ करने के लिए, सिस्टिक फाइब्रोसिस और दूसरी रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस में एहतियात। ये दवा सिर्फ प्रोडक्टिव कॉफ यानी बलगम वाली खांसी के लिए है। अगर खांसी खुश्क ड्राई कॉफ है तो इसका फायदा नहीं होगा।